अभी का इंडिया में हम लोग तो ट्रैवल बहुत करते हैं। हम लोग ट्रैवल ट्रेन से ज़्यादा अभी इंटरनेशनल डोमेस्टिक फ़्लाइट में करते हैं। तो इसके लिए इंडिया में ऑलरेडी बहुत सारा एयरपोर्ट का डिमांड बढ़ रहा है। पर हम लोग का जो डोमेस्टिक एयरलाइन है जैसा एयर इंडिया, इंडिगो, आकाशा एयर, गो एयर, ये सब एयरक्राफ्ट में हम लोग को देखने मिलता है बोइंग एंड एयरबस। ये दो एयरक्राफ्ट जो रीजनल कनेक्टिविटी के लिए चलता है, उसमें ये दो एयरक्राफ्ट कंपनी का ही मोनोपोली हम लोग देख सकते हैं। जो भी आप उठा के देख लीजिए कोई भी एयरक्राफ्ट, उसमें आपका बोइंग एंड एयरबस का ही एयरक्राफ्ट देखने में मिलेगा। पर कभी हम लोग का मन में ऐसा क्वेश्चन क्यों हुआ है, क्यों ये दोनों कंपनी का एयरक्राफ्ट का ही जो डोमिनेंस हम लोग का डोमेस्टिक एविएशन मार्केट में चलते आ रहा है। पर अभी जो हम आपके लिए इस चैनल पे जो न्यूज़ लेके आएंगे वो है अभी इंडिया में भी डोमेस्टिक फ़्लाइट का मैन्युफैक्चरिंग होगा, जिससे ऐसा बहुत सारा नया कंपनी का नया एयरक्राफ्ट आप लोग को देखने में मिलेगा जो इंडिया का डोमेस्टिक मार्केट में डिफरेंट एयरलाइंस यूज़ करेगा। तो इस वीडियो में आप लोग हमारे वीडियो के साथ बने रहिए और ये वाला जो अपडेट है वो मिस मत कीजिए। तो पहला जो बिग अपडेट आ रहा है वो आ रहा है हैल हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड के साथ रशिया ऑल वेदर फ्रेंड ऑफ इंडिया, उसका एक कंपनी है यूनाइटेड एयरलाइंस बोल के, उसका एक MOU साइन हुआ है, जिससे आप लोग देख सकते हैं एक लेटेस्ट एयरक्राफ्ट है जो अभी इंडिया में प्रोडक्शन होने जा रहा है, जो SJ-100 ट्रांसपोर्ट डोमेस्टिक ट्रांसपोर्ट के लिए भी यूज़ हो सकता है। आप लोग देख ही सकते हैं वीडियो में जो SJ-100 है वो इंडिया का हेल के साथ जो रशिया का कंपनी है उसका साथ कोलैबोरेट होके ऐसा एक एयरक्राफ्ट इंडिया में असेंबल होने वाला है, जिससे इंडिया का जो डोमेस्टिक एविएशन मार्केट है, मैन्युफैक्चरिंग है, उसका भी बहुत ज़्यादा बूस्ट मिलेगा। एंड इंडिया का जो डोमेस्टिक डिफरेंट कंपनीज़ है और जैसा एयर इंडिया हो सकता है, इंडिगो हो सकता है, ये सब ऐसा जो SJ-100 को प्रोक्योर करेगा, जिससे इंडिया का डोमेस्टिक जो एविएशन मार्केट है, स्पेशली हम लोग डोमेस्टिक का ऊपर ही ऐसा एयरक्राफ्ट का प्लान करेंगे। ऐसा एयरक्राफ्ट से हम लोग का जो डोमेस्टिक मार्केट में यूज़ किया जाएगा। उसके साथ साथ और एक बिग न्यूज़ आ रहा है जो है ब्राज़ीलियन एक एयरक्राफ्ट मैन्युफैक्चरिंग कंपनी जिसका नाम है एम्ब्रेयर, वो भी इंडिया का दो कंपनी जैसा महिंद्रा डिफेंस एंड अदानी के साथ एक कोलैबोरेशन किया है, जिससे ये लोग भी इंडिया में दो टाइप का एयरक्राफ्ट बनाएगा। जो लोग महिंद्रा के साथ 3C390 एंड अदानी के साथ डोमेस्टिक एयरक्राफ्ट बनाने में वो लोग जो पार्टनरशिप किया है, जिससे आप लोग देख ही सकते हैं ऐसा एम्ब्रेयर का जो एयरक्राफ्ट है वो इंडिया में बनने जा रहा है, जिससे एम्ब्रेयर जो डोमेस्टिक मार्केट में उसका जो नया एयरक्राफ्ट आप लोग नॉट ओनली बोइंग एंड एयरबस को छोड़ के ऐसा कुछ एयरक्राफ्ट इंडिया में मेड इन इंडिया होगा, जिससे हम लोग का जो फ्लाइट में डोमेस्टिक फ़्लाइट में हम लोग ये सब एयरक्राफ्ट फॉर कार्गो ट्रांसपोर्टिंग एंड जो ट्रैवलिंग के लिए ऐसा यूज़ कर पाएंगे। आप लोग देख ही सकते हैं कितना शानदार एयरक्राफ्ट इंडिया में मेड इन इंडिया होगा, जिसमें हम लोग का जो नेशनल जो देश का कंपनी है जैसा अदानी एंड महिंद्रा, ये भी यूज़ हो पाएगा, ये भी अपना कंट्रीब्यूशन दे पाएगा। ओवरऑल इंडिया में जो एयरक्राफ्ट मैन्युफैक्चरिंग के ऊपर एक बिग अपडेट होगा। उसके साथ साथ और एक न्यूज़ हम लोग के लिए लेके आए हैं, वो है और एक कंपनी L410NG एयरक्राफ्ट भी देख सकते हैं। ये 19 सीटर छोटा जो एयरक्राफ्ट है ये भी इंडिया का फार्म के साथ चेक रिपब्लिक का कंपनी का कोलैबोरेट हुआ है, जिससे ऐसा टाइप का एयरक्राफ्ट भी इंडिया में मेड इन इंडिया होगा। जो देख सकते हैं ऐसा छोटा एयरक्राफ्ट भी हम लोग का जैसा छोटा छोटा रूट, जैसा नॉर्थ ईस्ट का डिफरेंट रूट, जो छोटा छोटा रूट है उसमें हम लोग ऐसा एयरक्राफ्ट भी चला पाएंगे, जिसमें जो नया जो एयरलाइन कंपनी आ रहा है मार्केट में जैसा शंक एयर,
एंड आला जो केरला का भी जो कंपनी आ रहा है वो ये सब छोटा छोटा एयरक्राफ्ट यूज़ करके अपनों को एक बिग एयरक्राफ्ट मैन्युफैक्चरिंग एंड डोमेस्टिक एविएशन मार्केट को बूस्ट दे पाएगा। उसका साथ साथ बहुत दिन पहले एयरबस का साथ ऑलरेडी टाटा ने जो डिफेंस C295 जो आपका जो ट्रांसपोर्ट जो आपका ये है C295 ट्रांसपोर्ट जो विमान है वो भी वडोदरा में गुजरात में प्रोडक्शन हो रहा है। बहुत सा जल्दी इसका आपका जो पहला एयरक्राफ्ट वो ऑन ग्राउंड होगा। तो ऐसा एयरक्राफ्ट मैन्युफैक्चरिंग के ऊपर भी बहुत अच्छा काम हो रहा है। मेरा चैनल से जुड़े रहिए, आपका कमेंट कीजिए। तो थैंक यू ऑल।